हाय फ्रेंड्स, मु सनत आपण मानक एमती गोटे आप्स विषय कहवाई जाऊँगी आपण मानक बहुत काम आसो ताकि ओडिया रे आपण मैंने केमती सहज लिखिपारे। चलतु प्रथम आम स्टार्ट करनवा। चलतु आम आज प्रथम यही आप्स टी डाउनलोड करनवा। प्रथम प्ले स्टोर जातु। प्ले स्टोर ओपन करंतु। प्रथम प्ले स्टोर ओपन कर सारा परे आपण सेठी लिपिकार टाइप कर दियंतु। लिपिकार आपण जब टाइप कर दूसरी तापर देखते लिपिकार टाइप कर सारा पर आपण ताको एंटर कर दियंतु। एंटर कर सारा पर देखते आपण गोटे एमती आसीजिव। देखो तलक आसीजे ये विभिन्न भाषार कीबोर्ड देखा जाउची। तापर तलक आसीजे तले देखंतु ओडिया लिखाई ओडिया लिपिकार ओडिया कीबोर्ड आपण सेठी क्लिक कर दियंतु। जल्दी क्लिक करदे तापर इंस्टॉल करने मु ऑलरेडी इंस्टॉल कर सारी। तो आपण मैंने इंस्टॉल करने इंस्टॉल कर सारा पर आपण ताको ओपन करदे। ओपन कर सारा पर आपनकर ऑलरेडी कंप्लीट हो गला। आपण तापर जानतु किछि गोटे टाइप करंतु। देखंतु मु नोटबुक ऑन करछि सेतिरे मु टाइप करछि ना मु गोटे टाइप करछि। देखंतु ओडिया रे याको ओडिया टाइप करछि। देखते ये इंग्लीश रे सब लेटर्स अच्छी नंबर्स अच्छी ताको ओडिया करदेला पर देखंतु नंबर गुड़ा सब ओडिया रे हो जाउछि। एठी देखंतु मु किछि टाइप करछि। मु लेखुछि गोटे सेंटेंस ताको मु टाइप करछि। देखंतु मु लेखुछि केते जल्दी हो गला। देखंतु माने एमती आपण मध्य किछि मेसेज करिवे लेटर लिखिवे बहुत जल्दी हो जिवो। आपण मानको ए भिडियोटी केमती लागिला निश्चय कमेंट करी जणाइबे। और जदि ए भिडियोटी आपको भल लगी था लाइक करिवे, शेयर करिवे और कमेंट करिवे। हम चैनल को सब्सक्राइब करिवे। जय जय।